चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटेड। ये है मेरे पास यामाहा कंपनी का क्रक्स बाइक, जो ओल्ड मॉडल क्रक्स था वो बाइक है। और इस बाइक को ड्राइव करते वक्त इंजन से एक काफ़ी ज़्यादा हियाने का साउंड आ रहा है, यानी कि इंजन का साउंड बिल्कुल फट रहा है, इंजन का साउंड चेंज हो रहा है। इसके लिए इस बाइक का फुल इंजन का काम होगा या हाफ इंजन का काम होगा, या नॉर्मली कोई पिनियन वगैरह चेंज करके साउंड को हम रिमूव कर सकते हैं। टोटल स्टेप आपको इस वीडियो के अंदर बतलाएंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा। इससे पहले अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खैलू को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। सबसे पहले बात करें, इस बाइक को हमने जब टेस्ट ड्राइव लिया तो इंजन से एक हियाने का साउंड आता है, यानी कि एक इंजन का जो अजीब तरह का साउंड, जैसे हीरो होंडा स्प्लेंडर में आप देखें बाइक कुछ दिन चल जाता है, यानी कि 30,000-35,000 किलोमीटर चल जाते हैं, इंजन का साउंड थोड़ा चेंज होता है। इंजन से हियाने का साउंड आता है, यानी घी करके एक इंजन से साउंड आता रहता है। उस साउंड को कैसे रिमूव करना है, इसके लिए हाफ इंजन का काम करवाना पड़ेगा या फुल इंजन का काम करवाना। टोटल स्टेप आपको इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। को हमने टेस्ट ड्राइव लेकर आए हैं और आप देखें कि किस तरह से इंजन का साउंड आ रहा है, ही आने का साउंड आ रहा है, कि इंजन का साउंड जो चेंज होगा, फट रहा है। इसके लिए सबसे पहले बाइक का हम क्लच कवर को ओपन करेंगे, और एक इस बाइक में लगता है ड्राइव गियर पिनियन, जिसको हम लोग नॉर्मली जीपीडी पिनियन बोलते हैं, काफ़ी मैकेनिक उसको जीपीडी पिनियन ही बोलता है। फटाफट से बाइक का क्लच कवर को ओपन कर लेते हैं। ये बाइक का क्लच कवर को ओपन कर लिए, और यही है वो ड्राइव गियर पिनियन, जिसको हम लोग जेपीडी पिनियन बोलते हैं। क्लच हाउसिंग को यहीं से रन करता है, और क्लच प्लेट होकर के गियर बॉक्स में ट्रांसमिशन जनरेट होता है। लेकिन यहाँ पर जो बात करें, ये जीपीडी पिनियन पे ज़्यादा प्रभाव पड़ने के कारण, कि जब हम बाइक को ड्राइव करते हैं उस टाइम का दांता जो है ये आहिस्ते आहिस्ते करके आता घिस जाता है, थोड़ा थोड़ा करके घिसता है, तो इसके जो गरारी है इसके अंदर में थोड़ा गैप आ जाता है। वही गैप आने के प्रॉब्लम हियाने का साउंड जो है बढ़ जाता है, और इसके लेकर इंजन का साउंड चेंज हो जाता है। तो अभी हम फटाफट से चलिए क्लच असेंबल को ओपन कर लेते हैं, उसके बाद जीपीडी पिनियन को हम ओपन करेंगे। किक पिनियन वगैरह लगा, इसको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना, क्योंकि किक पिनियन के लेकर मुझे कोई भी काम ही नहीं था। मेन जो काम था जीपीडी पिनियन चेंज करना था। यह है जीपीडी पिनियन, जिसको हम लोग ड्राइव गियर पिनियन बोलते हैं। चलिए इसको हम खोल करके यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। देखिए लॉक को हम अंदर कर देते। देखिए यही है ड्राइव गियर पिनियन, जिसको हम लोग जीपीडी पिनियन बोलते हैं। और यही कि इसी का जो दांता है वो आहिस्ते आहिस्ते करके आता है, थोड़ा थोड़ा करके घिस देता है। इसके प्रॉब्लम से क्या होता है कि इंजन का साउंड जो हियाने का साउंड आ जाता है, इंजन का साउंड ख़राब हो जाता है। अगर आप लोगों को बाइक में लग रहा है कि इंजन का साउंड हिया रहा है, इंजन का साउंड फट रहा है, उस टाइम आपको जीपीडी पिनियन ड्राइव गियर पिनियन को आपको चेंज कर देना है। अगर इसका प्राइस का बात करें, हीरो होंडा स्प्लेंडर पैशन प्रो बाइक का जो पिनियन आएगा वो समथिंग 280 या 90 रुपये का समथिंग आएगा प्राइस। और ये यामाहा क्रक्स बाइक का क्या प्राइस है, चलिए वो भी आपको बतला रहे हैं इसी वीडियो के अंदर। ये है यामाहा कंपनी का जेन्युइन पार्ट, और इस प्राइस का बात करें तो 442 रुपये इसका प्राइस है, वो भी 2020 का ही प्राइस है। काफ़ी पुराना बाइकिंग है, क्योंकि यामाहा का जो क्रक्स हो गया, YBR लिबेरो, ये सब बाइक बंद हो गया है, इसलिए जिसके पास स्टॉक में माल होगा वही माल है, तो पुराना ही पैकिंग है। पर ये देखिए, ये पिनियन का क्वालिटी देखिए, ये पिनियन का क्वालिटी देखिए, क्योंकि इसका दांता जो आहिस्ते आहिस्ते करके घिसता है, तो इसके बीचों बीच का थोड़ा थोड़ा करके हॉल बढ़ जाता है। इसी का प्रॉब्लम इंजन का साउंड फटने लगता है। तो मेन जो इंजन साउंड खराब होने का प्रॉब्लम है वो जीपीडी पिनियन है, जिसको हम लोग ड्राइव गियर पिनियन बोलते हैं। चलिए इस पिनियन को रिप्लेस कर देते हैं। ये नया वाला पिनियन है, पुराना वाला पिनियन है। देखिए जीपीडी पिनियन को हमने सेटिंग कर लिए, जिस तरह से सभी पार्ट को ओपन किया उसी तरह चलिए आहिस्ते आहिस्ते सभी पार्ट को हम सेटिंग कर लेते हैं। उसके बाद बाइक को टेस्ट ड्राइव लेकर के चेकअप करेंगे कि साउंड रिमूव हुआ या नहीं। यहाँ तक का काम जो था मेरा फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए हम बाइक को टेस्ट ड्राइव लेकर चेकअप करते हैं, हियाने का जो साउंड था वो आ रहा है या नहीं। देख लेके बाइक को हमने टेस्ट ड्राइव लेकर आए हैं, और इंजन का जो हियाने का साउंड था वो 99% रिमूव हो गया, और 1% जो साउंड आ रहा है हियाने का 1% वो आ रहा है हाउसिंग कटोरा से, जो क्योंकि ड्राइव गियर पिनियन घिसने के साथ साथ हाउसिंग कटोरा में जो दांता बना, जो उसका दांता भी थोड़ा बहुत घिसता है। बट जीपीडी पिनियन की अपेक्षा
हाउसिंग कटोरा का दांता बहुत कम घिसता है और जीपीडी पिनियन काफ़ी ज़्यादा घिसता है। इसके प्रॉब्लम से इंजन का साउंड जो फटता है, तो अधिकतर बाइक में जीपीडी पिनियन ही चेंज होता है, चाहे आप हाफ इंजन का काम कर रहे हैं या फुल इंजन का काम कर रहे हैं, उस टाइम आप बाइक में जीपीडी पिनियन जरूर चेंज कीजिएगा। इससे क्या होगा, आपका बाइक का इंजन का साउंड और नया जैसा रहेगा, इंजन का साउंड आपको मस्त मोला मक्खन जैसा मिलेगा। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अपने दोस्त फ्रेंड्स लोग के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आपको बाइक के रिलेटिव कोई भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इतना है, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।